بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد नाज़रीन आप देख रहे हैं नू टी वी जद्दा और मैं हूं आकिल। तकबल का आगाज हो चुका है कबूलियत बख्शे आमीन العالمین. रमजान क्या आता है कि शकूक और شبہات और नए سوالات उभर कर आते हैं यही हाल आज इस रमजान में भी महसूस किया जा रहा है कोरोना वायरस के खतरा हर शख्स के सर पर मंडला रहे हैं और उसी को मद्देनजर रखते हुए हरमैन शरीफे में, में यह ऐलान किया गया है कि मस्जिद नबवी और मस्जिद हराम मक्क्रमा में 10-10 रकात तरावी की जाएंगी दस रकात तरावी को लेकर मौलाना डॉक्टर मोहम्मद रजीब का संबली साहब की एक तहरीर गर्द, गर्दिश कर रही है जिसका वनवान है इम साल मस्जिद हराम व मस्जिद नबवी में सिर्फ दस रकात नमाज तरावी क्यों इन्हें यह एतराज है कि इस साल बीस रकात की बजाय दस रकात क्यों पढ़ी जा रही है और इस तहरीर में इन्होंने कुछ मशवरे भी हकूमत को दिए हैं मैं आपकी खिदमत में इस तहरीर पर एक तबसरा हव शकील साहब मेरठी दिल्ली से उन्होंने भेजा है वह आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ और उस इस तबसरे के बाद फिर एक और मशवरा जो हमारे बरदरान देवंदी मकतब फिक्र के लोग हमेशा सऊदी अरब को दिया करते हैं वो वह में भी दस्याब यहां पर तहरीर कर दिया गया है वो भी मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि ये पहला मौका नहीं है कि हरमैन के जिम्मेदारान को इनकी जानब से इस तरह के मशवरे दिए गए हों बहरहाल अब रुख करता हूँ हफ हाँ शकील अहमद मेरठी की जानब वो इस सिलसिले में जो कि तहरीर आई है संभली साहब की वो क्या रहनुमाई कर रहे हैं असल वर वक्त डॉक्टर मोहम्मद नजीब कासमी साहब की एक तहरीर नज़र से गुजरी है जो हराम शरीफ में इस साल तरावी से मुताल है कि उन्होंने बीस रकत के बजाय दस रकात या यूं कह लीजिए तेरह रकात पढ़ने का जो फैसला किया है उससे मुतालिक है जी हमारी राय में इस तहरीर की कोई जरूरत नहीं थी बेशक क्योंकि हमारी जमात के तो किसी आलिम ने हमारे इल्म की हद तक इस फैसले पर तनकीद नहीं की है सही बात है डॉक्टर साहब मोहतरम की इस तहरीर में चंद बातें काबिल गौर है और महल नजर है सबसे पहले तो उन्होंने कई मतलब अपनी तहरीर में इस बात का जिक्र किया है कि 1400 साल से ये अमल चला आ रहा था जी वो अब भी जारी रहना चाहिए था इस सिलसिले में हमारी गुजारिश ये है कि ये दावा भी बिला दलील है 1400 सौ बरस से सही बात है क्योंकि हजरत उमर और ने अपने जमाने खिलाफत में जब बाजमात नमाज तरावी का बाकायदा इंतजाम किया तो मावित्र ग्यारह रकत का इंतजाम किया था हजरत उबैब ने काब और तमीम दारी रबीलम को जैसा कि मालिक ने अपनी मोहत्ता में जिक्र किया है मावित्र ग्यारह रकत पढ़ाने का जिक्र है मावित्र ग्यारह रकत पढ़ाने का हुक्म दिया था सही और उसके बाद बरसा बरस तक ये मामूल रहा और ये भी मालूम है फुका ने अपनी किताबों में जिक्र किया है कि एक जमाने में मदीना मनवरा में 36 रकात की होती थी नबी में जी। तो ये 1400 साल का दावा 20 रकत का हराम शरीफ में तसलसल के साथ अदा किया जाना ये पहले नजर है बिल्कुल नहीं।, नहीं है बिल्कुल दुरुस्त नहीं है सही बात है इसी तरह फुकान ने अपनी किताबों में नमाज तरावी की तादाद का जिक्र इकतालीस रकत तक किया है तो जाहिर है कि इकतालीस रकत भी हरमैन शरीफेन में किसी न किसी जमाने में होती रही होंगी तो बीस के बारे में ये कहना कि तसलसल है चौदह सौ साल का ये दुरुस्त नहीं है इसी तरह मौसूफ ने इस बात को जिक्र किया है अपनी तहरीर में कि हजरत मोहम्मद रबील तुम के जमाने खिलाफत में साहब कराम की इतफाक राय से बाकायदा बीस रकत शुरू हुई ये दावा बहुत बड़ा है लेकिन बिला दलील है जखीर अहादीस में किसी भी सही सनत के साथ इसका सबूत नहीं मिल पाएगा ये बहुत बड़ा दावा है और आम तौर आमतौर परमाय अहनाफ इस बात को बयान करते रहते हैं सही बात है। और बीस रकात की नस्बत हजरत अमर रजील् तुम की तरफ करते हैं जो दुरुस्त नहीं है जैसा कि मैंने जिक्र किया कि जमाने सेल्फ में बीस रकात से कम भी पढ़ी जाती थी और बीस से ज्यादा भी इकतालीस रकात तक पढ़ने का जिक्र फुका ने अपनी किताबों में किया तो सहाब इकराम का इतफाक कभी भी बीस रकत पर नहीं हुआ किसी भी दौर में इसलिए ये दावा बिला दलील है और सही नहीं है एक बात तो डॉक्टर साहब ने बहुत जोरदार कह दी अपनेमा यानी हनफी वलमा के मसलक और उनकी राय से अलग होते हुए <laughs> लिखा है कि तरावी की तादाद रकत में यकीनन गुंजाइश है यानी बीस रकत पढ़ना जरूरी नहीं है तो मेरे मोहतरम जब बीस रकत पढ़ना जरूरी नहीं है तो फिर आपको शिकायत किस बात की है सही बात है इस तहरीर की जरूरत क्या पेश आ गई बिल्कुल मुनासिब बात है हालांकि नफीमा हमेशा बीस रकत को सुन्नत मौकदा कहते आए हैं और बराबर लिखते आ रहे है उनके यहाँ बीस रकात की पाबंदी बिल्कुल इसी तरह है जैसे फर्ज नमाज की रकात की पाबंदी है यानी जिस तरह ज़हर की नमाज चार रकत है न पांच पढ़ सकते हैं न तीन हाँ इसी तरह उनका तस्वर तरावी के बारे में लेकिन खैर डॉक्टर साहब ने अपनी तहरीर में ये बात लिख दी है कि इस बात की गुंजाइश है बड़ी बात है और 20 रकत पढ़ना जरूरी नहीं है यही तो किया है उन्होंने हरमैन शरीफैन की इंतजामिया ने और वहां के रईस शुभन हरमैन शेख सुदेस हफीजाला ने यही तो किया है इस वक्त उनको जो मुनासिब समझा वो उन्होंने फैसला किया बिल्कुल, बिल्कुल और हमें समझते हैं कि हरमे शरीफ के केलमा वहाँ की क्यादत वहाँ की हुकूमत दीनी मामला में बालिग नजर है बाशूर है <laughs> उन्हें किताब और सुन्नत का इलम है बेशक। मनहज सलफ का इलम है और उसी की रोशनी में वो फैसले फरमाते हैं तो बहरहाल ये चंद बातें थी इस तहरीर से मुताल जो मैंने इस अपने ऑडियो में अर्ज की है जी। जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि इस तहरीर की कतन जरूरत नहीं थी बिल्कुल अब रहा यह कि उन्होंने हमारी जमात का जिक्र किया है कि उम्मत मुस्लिमा की एक जमात आठ रकत कायल है तो दस के बजाय उन्हें आठ रकत कर लेनी चाहिए थी ये भी मशवरा है तो हमारी जमात ने तो ऐसा कोई मुतालबा किया नहीं है और ना इस फैसले पर कोई तनकीद की है हमारा मौकफ तो यह है कि तराबी और तहज्द एक ही नमाज है तौर पर रसूल सल्ला वसलम का अमल मावित्र ग्यारह रकात मिलता है बेशक लेकिन बाद रिवायात से जो सही है उनसे नबी सल्लाह का तेरह रकत पढ़ना भी मिलता है सही बात है जैसा कि सही बुखारी में ग्यारह नंबर पर हदीस है हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजीला अपनी खाला मैमोना उम्रमोमिन मैमोना रजील्ला के घर में थे रात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने क्याम किया था तो उस क्याम की कैफियत को उन्होंने बयान किया है और वो उसमें दस रकात का जिक्र करते हैं सही और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विक्र पढ़ा रिवायत इस तरह है लंबी रिवायत है मैं उसका अखीर के चंद जुमले चंद अल्फाज आपकी खिदमत में पेश किए देता हूँ फरमाते हैं के फसल रत सुमरकैन सुमर का दो दो सल्लल्लाहु अलैहि सल्लासम ने पढ़ी यानी दस रकत हो गई है फरमाते सुम अड़ा ताजाजा अहलमुअी फ़काम सल्लाम ने वित्र के बाद कुछ देर आराम फरमाया यहाँ तक के मुद्दिन आ गए और उसके बाद नबी वसल्लम खड़े हुए और हल्की सी दो रकतें यानी फजर की जी और उसके बाद नबी अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकले और नमाज फजर की इमामत फरमाई जी हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास की हदीस से तेरह रकत का सबूत मिलता है।, सही है अब अगर इसमें वितर की तादाद रकात का जिक्र नहीं है एक रकत वितर है तो ग्यारह हो गई सही बात अगर तीन मित्र नबी अलैहि वसल्लम ने पढ़े तो ये तेरह रकात हो गई बिल्कुल बिल्कुल तो अगर तेरह रकात भी हराम शरीफ में पढ़ी जा रही है तो खिलाफ सुन्नत नहीं है सही बात है इसलिए हमारी राय में ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त हैब्बुल आलमीन हम सबको दीन की सही समझता वरम वाल ये थे हफ शकील अहमद मेरठी अल्लाह रबालमीन सेहत और आफियत के साथ लंबी उम्रता फ़रमाए मोहतरम संभली साहब ने यहाँ अपने इस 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 तहरीर में जो मशवरा दिया है हरमैन शरीफन के जिम्मेदारान को ये पहला मौका नहीं है मैंने जैसे अर्ज़ किया ये इस तरह के मशवरे देते रहते हैं ये तो खैर एक खूबसूरत मशवरा है लेकिन इससे पहले एक और मशवरा दिया गया और वो मशवरा इस किताब में हमारे देवबंदी मकतब फ़िक्र के लोगों ने इसको लिखा है मौलिमहुजाज मौलाना कारी सईद अहमद साहब इसके मौलिफ़ हैं सहारनपुर इस मशवरे से पहले मैं आप हजरात से ये जानना चाहता हूँ कि हरमैन शरीफेन के जो जिम्मेदारान हैं वो एक बाकायदा तौर पर मुस्तकिल कमेटी है और वो शून उल हरमैन को वहाँ की साफ सफाई सुथराई और हर मामले पर नजर रखती है और बहुत ही संजीदा कस्म के लोग हैं और उनकी सरबराही अफ़दिल शेख डॉक्टर अब्दुलरहमान सुदेश हवीद को आ, मैं समझता हूँ कि हुकूमत की जानब से खादि हरमैन शरीफेन हविद की जानब से दी गई है और वो इसके अहल हैं मैं यकीनी तौर पर इस बात हाफिज शकील की बात की तायद करता हूं कि शरीफ अलहमद अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा सूझ बूझ से अच्छे अच्छे फैसले लेने के अहल हैं और वो अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत अच्छी सोच रखते भी हैं अब अगर फैसलों पर या मशवरों के तहत फैसले होने लगे तो जरा सोचिए सऊदी अरब की जितनी भी दुनिया भर में एम्बेसीज हैं अगर वहां पर बॉक्सेस लगा दिए जाएं कि भाई आप अपने सजेशन बॉक्स हमने यहां पर डाल दिए हैं आप अपने सजेशन बॉक्स के जरिए अपनी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं तो क्या हाल होगा कवाली गाने वाला कहेगा कि मुझे कव्वाली गाने की इजाजत दे दी जाए और रक्स करने वाला कहेगा कि मुझे हरमैन में रक्स या मातम करने वाला ये चाहेगा कि मैं मन में, में मातम कर सकूं हालांकि इस बात की नई इजाजत दी जाएगी और न इसकी जरूरत है क्यों क्योंकि हरमैन शरीफ अल्लाह के फजल करम से बहुत ही संजीदा और जिम्मेदारान शख्सियात जो हैं उसकी देखभाल के लिए मुस्तैद और अल्लाह के करम से हकूमत ने उनके ये जिम्मेदारी उनके सर पर डाली हुई है अब मैं रुख करता हूँ उस एक अजीब गरीब मशवरे की जानब होता क्या है होता यह है कि जब अरफात हज होता है अरफात के दिन अरफात के दिन योम अरफा को जहर की दो रक़ात नमाज और असर की दो रक़त नमाज जहर के वक्त पढ़ी जाती है जहर की दो और असर की दो जहर के वक्त पढ़ी जाती है अहनाफ के यहां यह है कि जहर के वक्त जहर और असर के वक्त असर पढ़ी जानी चाहिए क्यों क्योंकि इनका मौकफ यह है कि ये जो अरफात में जो नमाज पढ़ी जाती है या शेख सुदेश पढ़ाते हैं या शेख अब्दुल अजीज शेख अब तक पढ़ाते रहे हैं जितने भी इमाम हैं ये मुसाफिर नहीं होते अब इनको ये चाहिए कि इस इमाम को ये पहले तो मुसाफिर करें ताकि बिलजमा हम सब इसके पीछे नमाज पढ़ सकें और ये मशवरा क्या दिया है वो मशवरा आप इसे गौर से सुन लीजिए मसला यह है कि मुकीम शख्स को कसर करना जायज़ नहीं ख्वा मुक्तदी हो या इमाम और अगर इमाम मुकीम हो और कसर करे तो उसकी इक्तदा ना मुसाफर को जायज है और ना मुकीम को ये इन्होंने एक अनवान के तहत मसला बांधा है मसला दिया है अच्छा और नीचे ये लिखते हैं मसला उसी मसले की वजाहत करते हुए अगर इमाम मालकी या हम्बली वगैरह हो और मुकीम हो और कसर करे तो हनफी को उसकी इक्तिदा जायज नहीं जैसा कि आजकल इमाम मुकीम नमाज पढ़ाता है जो इमाम है ये कहते हैं शेख सुदेश शेख सुदेश नमाज पढ़ाते हैं तो वो मुकीम हैं इसलिए इनको उनके पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए और कसर करता है ऐसी सूरत में हनफियों को उसकी इफ्ता करनी बल्कि अपने अपने वक्त में जोहर और असर की नमाज पढ़नी चाहिए जमा न करनी चाहिए मालिक वगैरह के नजदीक मुकम को भी अरफात के मैदान में आरफात में कसर करना जायज है लेकिन हनफी को इसकी इकतदा करना जायज नहीं यहाँ यह भी सवाल पैदा होता है कि जब मालकी भी सही हैं और हम्बली भी सही है और वह नमाज भी सही है तो फिर आपके उनके पीछे क्यों नहीं नमाज होगी खैर हां अगर तीन रोज की मसाफत से सफर करके आया हो तो इक्तिदा जायज है हकूमत को चाहिए सुनिएगा हकूमत को चाहिए कि वो अहनाफ के मजहब की भी रियायत करे और इमाम को मोटर में सवार करके तीन रोज की मसाफत पर भेज दिया करे ताकि बिल इत्तिफाक सबके नजदीक सही हो जाए मतलब मुसाफिर नहीं है लेकिन उसको पेट्रोल डलवा के दो दिन मर्डर गश्ती करवाए इमाम को इधर उधर घूमे और फिर उसके बाद वो आ जाए तो बिलजमा सब के उसके पीछे नमाज हो जाएगी ये है मोलिमहजात कस्सा मुख्तसर ये खुलासा कलाम ये कि इस तहरीर की या इस तरह के मशवरों की कतई ज़रूरत नहीं है हरमैन शरीफन के ज़िम्मेदारान और यहाँ के हुक्मरान मैं समझता हूँ कि वो इस बात के अहल हैं और वो मैं समझता हूँ कि बहुत खूबसूरत फ़ैसले भी लेते हैं और अल्लाह रबालमी से दुआ है कि अल्लाह ताली ख़ादरमैन शरीफे और उनके मतवन और ज़िम्मेदारान को ख़ास पर रईस अलहरमैन समात शेख से रखे इस मुल्क के बाशिंदों को और जितने भी मुसलमान याल्हरब्लम उनकी हिफाजत फरमाए उन्हें शांति और सलामती आता फरमाए और रिस्क में वसैत और अल्लाह रबालमीन अपने फजल की बरखा इस मुल्क भी, पर भी हमारे ममालिक भी और तमाम दुनिया के लोगों पर अल्लाह रबालमीन बरखा बरसानी जारी फरमा दे हमें माला मार कर दे हमारे बच्चों को अल्लाह रबुलामी सही तालीम जो उनकी रुक गई है उसको उनके नफा बख्श इलम से उनको नवाज दे और जो हमारे बीमार हैं अल्लाह रब्लामीन उनको सेहत और आफियत अता फरमा दे जो कमजोर हैं अल्लाह उनको ताकत दे दे और जो लोग इस वबा और बीमारी से जंग लड़ रहे हैं अल्लाह रबीन उन्हें सुरखुरु अता फरमाए और जो लोग इस बीमारी से गुजर रहे हैं तकलीफ से अल्लाह के रसूल की हदीस के मुताबिक उनके गुनाहों का कफवारा इसे बना दे दर्जात की बुलंदी का सबब इसे बना दे और होशियार रहे ये इस तरह के जो मैसेजेज हैं ये हमारे और आपके जहन ही पहुंचते हैं हम कोशिश ये करते हैं कि इस तरह के जो पैगाम इसलिए पेश करें ताकि आप भी सूझबूझ से सही फैसला ले सकें अपना ख्याल रखें घरों में रहें जब तक कि उलातुल उमूर की जानब से आपको इजाजत नहीं मिलती कि आप बाहर जाने जाकर घूम फिर भी सकते हैं रमजान में खास तौर पर अपने औकात का सही इस्तेमाल करें घरों में रहें घरों में ही नमाज पढ़ें और इंशाला अब रमजान के मसाइल पर हम रोज गुफ्तगु किया करेंगे आप भी अगर अपना सवाल भेजना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए हमारी तमाम तफासिल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए तहरीर कर दी गई है उन्हें भी देख लें और हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकॉन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन अलाउ कर दीजिए ताकि हमारी तमाम वीडियोज आप तक पहुंचती रहे और जब आप तक पहुंच जाए प्लीज so so الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور والذين كفروا اولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور الى الظلمات أصحاب النار هم فيها خالدون